वाली, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप ऑल ऑफ यू आर एक्सट्रीमली फाइन। सो आज का जो वीडियो है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग और फन वाला होने वाला है, बिकॉज इट्स ऑल अबाउट फोटोशूट। मुझे इंस्टाग्राम पे रेगुलरली कंटेंट अपलोड करना होता है, बट अभी जो है मैं काफ़ी बोर हो चुकी हूँ वही थ्रोबैक पिक्चर डाल डाल के। देन आई थॉट फाइनल टू मेक अ फोटोशूट इन साइड माई हाउस, एंड फाइनली आई डिसाइडेड टू मेक अ व्लॉग ऑफ दिस, सो दैट यू नो अ लॉट ऑफ यू आर स्ट्रगलिंग विद दिस पार्ट, आई नो। सो इट विल बी हेल्पफुल फॉर यू गाइज ऑल्सो इफ यू आर डूइंग इंस्टाग्राम। तो मैं कुछ 6 से 7 फोटोग्राफ डिफरेंट डिफरेंट बैकग्राउंड में और डिफरेंट डिफरेंट जगह पे क्लिक करने वाली हूँ। आई एम यूजिंग अ बेसिक ट्राइपॉड एंड अ मोबाइल फोन, दैट्स इट, एंड क्रिएटिंग सम कूल बैकग्राउंड फॉर माई सेल्फ। सो बिफोर स्टार्टिंग द वीडियो, इफ यू हैव नॉट इट सब्सक्राइब टू माई चैनल देन प्लीज सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल बटन एंड फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम। सो विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स स्टार्ट द वीडियो। सो गाइज, द फर्स्ट फ्यू पिक्चर आई एम गोइंग टू क्लिक ऑन माई बेड। तो बेसिकली ये बेड के ऊपर फोटो क्लिक करने का कॉन्सेप्ट ये है कि आजकल हम लॉकडाउन में है, तो मोस्ट ऑफ अस आर वॉकिंग फ्रॉम होम, एंड वाइल वॉकिंग फ्रॉम होम मोस्ट ऑफ द टाइम वी यूज टू वॉक फ्रॉम आवर बेड। सो दीज फोटोज विल बी लाइक वॉकिंग फ्रॉम बेड एंड सम लेजी मूवमेंट इन माई बेड। So that's all. So I'm going to use these props like my laptop, a book, my specs and a coffee mug. So आप अपने हिसाब से prop use कर सकते हो, आपको जो भी पसंद है। You can also keep some plant beside to your bed or whatever. So this is what I'm gonna use, and let me click some amazing picture. These are the two final edited pictures with the concept of walk from bed, and I just love how it came out. Then the second picture from bed, which I have edited in 2 different ways, and I just love the vibe of the picture. And the third picture is absolutely defining my lazy moment on the bed. So for the second setup, I'm gonna stick some newspaper on the wall, and it will give a really cool background look to my picture. Also, this newspaper backdrop is quite on trend nowadays on social media, so how can I forget the trend? So this is the final edited picture from the newspaper background, and the second one is absolutely my favorite picture among all. And in the third picture, I have added some creativity into this picture. तो ये वाला फोटो जो देख रहे हैं, ये basically ऐसे लिया गया है एक book से। तो पेज को फोल्ड करके ये जो बीच में से गैप है, तो माई नेक्स्ट फोटो इज ऑल्सो गोइंग टू बी इन दिस प्लेस, बट आई विल बी रिमूविंग दिस न्यूज़पेपर, बिकॉज व्हाई आई एम कैप्चरिंग हियर, बिकॉज आई हैव अ विंडो, एंड द नेक्स्ट फोटो इज ऑल्सो विद द कॉन्सेप्ट ऑफ आई बी लुकिंग आउटसाइड ऑफ द विंडो। सो आई थिंक दिस इज द बेस्ट प्लेस इन माई हाउस। So this is the first edited picture of the looking out from the window concept, and I guess this picture completely defining how much I miss the external world. So the next photo I'm going to click with a glass door. अगर आपके घर में कोई भी glass door है तो आप उसके साथ बहुत अच्छे अच्छे photo click कर सकते हैं। This is the picture how it looks like, and I was not fully satisfied with the final picture from the glass door concept. I think I was expecting a little bit more.
So guys, the next photo I'm going to click from my sofa. So here I'm not going to use any other props because here I have a lot of thing in the background. I have a green plant and a lot of color. I will suggest the best thing you can use, make the best use of your indoor plants if you have any, because indoor plants are something which will give a very good vibe to your pictures, so you can make use of that. This is the first edited picture from the sofa concept, and again this picture is my another favorite picture, and I just love everything in this pic. And here is another my lazy coffee moment wala picture. So guys, the next photo I'm going to click with this rice light. यहाँ पे भी एक राइस लाइट मैंने डेकोरेट किया है और एक मेरे पास भी है. आई थिंक ये लाइट बहुत ही कॉमन है, ये हर किसी के पास अवेलेबल होता है. सो लेट्स क्लिक दैट. सो आई हैव क्लिक्ड अ लॉट ऑफ पिक्चर फ्रॉम दिस सेटअप, बट दिस इज द बेस्ट वन अमंग ऑल, एंड आई जस्ट लव द वाइब एंड द कलर ऑफ दिस पिक्चर. तो गाइस, ऐसा तो नहीं होना चाहिए कि मैं घर के हर कोने में फोटो शूट कर रही हूँ और मैं किचन को भूल जाऊँ. ऐसा तो नहीं हो सकता, बिकॉज आजकल किचन में ही मेरा मोस्ट ऑफ द टाइम किचन में ही स्पेंड होता है, तो यहाँ पे तो एक फोटो शूट बनता ही है. तो आई एम गोना क्लिक सम फोटो हियर एट द स्लैब ऑफ किचन विथ माय फेवरेट थिंग इन द किचन, दैट इज नूटेला. तो आप कोई भी एलिमेंट के साथ किचन में बहुत अच्छा अच्छा फोटो क्लिक कर सकते हो. माय किचन इज वेरी टाइनी, तो मेरे पास ज्यादा जगह है नहीं. जितना भी है आई विल ट्राई टू क्लिक सम पिक्चर्स. सो हियर इज माय एब्सोल्यूट हैप्पी वाला पिक्चर विद माय नूटेला इनसाइड माय किचन, एंड आई जस्ट लव बोथ दिस पिक्चर. So guys, that's it for this video. I hope you enjoy watching, and this video will be really helpful for you guys as well. I am sorted for next few days because I got so many pictures. If you enjoy this video, then please like the video, comment below to the video, and subscribe to my channel if you have not yet subscribed. And follow me on Instagram. Stay safe, stay at home, and enjoy this lockdown. I'll see you guys next time. Till then, bye bye.